बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हमजा और आप देख रहे हैं हमारा चैनल हादी इलेक्ट्रॉनिक्स। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम प्रोडक्ट रिव्यू करने जा रहे हैं रिगार्डिंग वैक्यूम क्लीनर्स। वैक्यूम क्लीनर्स में बहुत सारी लाइन लेंथ और बहुत सारी रेंज है जो कि हमारे पास अवेलेबल है। अगर मैं अच्छे बेस्ट वैक्यूम क्लीनर्स की बात करूँ तो इसमें पैनासोनिक, हिटाची, डॉलर्स और इसके अलावा बहुत सारे ब्रांड जो कि हमारे स्टोर्स पे अवेलेबल है। वैक्यूम क्लीनर लेते हुए दो चीज़ें बड़ी मैटर कर रही होती हैं जो कि कस्टमर देख रहा होता है कि वैक्यूम क्लीनर की पावर कितनी है। जितनी ज़्यादा पावर होगी उतनी सक्शन जो है वो वैक्यूम क्लीनर की स्ट्रॉन्ग होगी। अगर आप बड़े एरियाज़ या बड़े हॉल्स वगैरह कवर करना चाह रहे हैं तो आपको रिकमेंडेड शेप जो होगी वो बकेट शेप होगी, जैसा कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं। बकेट शेप का फ़ायदा ये है कि इनमें वॉल्यूम ज़्यादा होता है जो कि डस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, जिसकी वजह से आप बड़ा एरिया बड़े जगह जो है वो इजीली कवर कर सकते हैं। इसी के साथ साथ बहुत सारी न्यू टेक्नोलॉजीज आई हुई है जिसमें कि बैकलेस टेक्नोलॉजी भी है। बैकलेस का फ़ायदा ये है कि इसमें बैग नहीं होगा जिसकी आपको क्लीनिंग करनी पड़े, और इसी के साथ उनकी पावर जो है वो भी 1600 वाट तो 1700 वाट्स होती है जो कि एक अच्छी सक्शन पावर्स है। अगर मैं इनके साथ अटैचमेंट्स की बात करूँ तो इनमें अटैचमेंट्स जो आपको मिलेगी, इनमें आपको अटैचमेंट्स के अंदर रग्स क्लीनिंग की ऑप्शन भी मिलेगी। इसी के साथ साथ आपको जो है वैक्यूम नॉर्मल वैक्यूम क्लीनर पैड भी मिलेगा, और साथ कर्टन और कुशन्स के कॉर्नर्स के लिए भी आपको साथ में अटैचमेंट मिलेगी। सारे विद ऑफिशियल वारंटीज होंगे। बहुत सारी कंपनीज 2 ईयर वारंटी क्लेम कर रही है, कुछ कंपनीज 15 मंथ्स की वारंटी क्लेम कर रही है, और कुछ कंपनीज 1 ईयर 12 मंथ्स की वारंटी क्लेम कर रही है। और इनकी वारंटीज आपको आपके डोर स्टेप पे इजीली अवेलेबल मिलेगी। अगर आप इनकी प्रोडक्ट लाइनअप देखना चाह रहे हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.hadielectronics.com.pk पे भी देख सकते हैं, या फिर इसके अलावा किसी किस्म की इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हैं रिगार्डिंग वैक्यूम क्लीनर्स तो आप हमारा यूएन नंबर 0304115050 पे भी कॉल कर सकते हैं। मजीद ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी करें। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।